ये जो आप मेरे हाथ में एमसीबी देख रहे हैं, ये प्रॉपर तरह से उठ नहीं रहा है। एक एक समय में जब हम एमसीबी को उठाते हैं फिर भी ये ट्रिप कर रहा है। एक एक समय में उठ भी जाता है, एक एक समय में ये उठता भी नहीं है। इसलिए हम नया ही रिप्लेस कर दिए हैं। और इसको एमसीबी ख़राब होने का है शॉर्ट सर्किट, बार बार शॉर्ट सर्किट के कारण ये एमसीबी ख़राब हुआ है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे होंगे कि मेरा एसी का प्लग पॉइंट है वो भी जल गया है, और ऐसा जला है कि पूरे अंदर से वायर जल गया है। तो इस प्लग पॉइंट में हम नया वायर डालेंगे, इस पॉइंट से और पॉइंट तक। जैसा कि हम मेरे पास एक ही कलर का वायर है, हम एक ही कलर का वायर डालेंगे इसमें। इससे पहले हम प्लग पॉइंट लगाने से पहले हम एसी को चालू करके देख लिए कि परफेक्ट तरह से वर्क कर रहा है कि नहीं। वो वर्क कर रहा था। फिर हम इस प्लग पॉइंट में नया वायर डाल के और नया सॉकेट भी बैठा दिए हैं। वो सॉकेट जला हुआ था, ऐसे वो सॉकेट को रिपेयर भी कर सकते हैं, लेकिन इससे अच्छा रहा कि हम नया ही मेरे पास था वो रिप्लेस कर दिए हैं। बाद में रिप्लेस करने के बाद ये परफेक्ट तरह से वर्क करने लगा है।